نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. ذوالحجہ کا مہینہ ہمارے درمیان ہے. آج ہمارے یہاں 8 تاریخ ہے اور اس مہینے کی 10 تاریخ کو عظیم تہوار عید الاضحیٰ منایا جاتا ہے، جس میں مسلمان اللہ تعالیٰ کے نام پر قربانیاں پیش کرتے ہیں. عید الاضحیٰ، قربانی کی عید، اس کو بعض لوگ غلط طریقے سے لکھتے ہیں، عید الضحیٰ یا عید الضحیٰ کہتے بھی ہیں، یہ غلط ہے. عید الضحیٰ کا معنی یہ ہوا صبح کی عید، اشراق کے وقت کو ضحیٰ کہتے ہیں عربی زبان میں، تو عید الضحیٰ غلط تلفظ ہوا. عید الاضحیٰ اضحیہ سے ہے، اضحیہ قربانی کو کہتے ہیں، تو اس کی تصحیح کر لینی چاہیے. جو لوگ عید الضحیٰ کہتے ہیں انہیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے. میں نے سورہ حج کی ایک آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے قربانی کا ذکر کیا ہے اور یہ فرمایا ہے کہ ہم نے ہر امت میں قربانی کا طریقہ مقرر کیا ہے تاکہ وہ ان جانوروں پر، ان چوپایوں پر اللہ کا نام لیں جو انہیں عطا کیے گئے ہیں. اور اس بات کو اچھی طرح جان لو کہ معبود برحق اکیلا ہے، واحد ہے، اور اسی کی عبادت کی جائے گی. اور تم فرما برداری اختیار کرو، اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہو جاؤ. جو لوگ عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے یہ بیان فرمایا ہے کہ ہم نے قربانی کا طریقہ ہر امت میں مقرر کیا ہے. اس سے بات معلوم ہوئی کہ قربانی کا یہ سلسلہ جو امت محمدیہ میں جاری ہے، یہ ہمارے لیے نیا نہیں ہے، بلکہ ہم سے پہلی جو امتیں گزری ہیں ان میں بھی قربانی کا سلسلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جاری و ساری رہا. اس کے علاوہ آپ دنیا میں موجود اکثر مذاہب کا مطالعہ کریں گے تو اکثر مذاہب میں، جو اسلام کے علاوہ مذاہب ہیں، ادیان ہیں، ان میں بھی آپ قربانی کا کسی نہ کسی انداز میں کانسیپٹ پائیں گے. تو قربانی یہ ایک خالص عبادت ہے جو اللہ کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے اس کا بندہ انجام دیتا ہے. قربانی کا ایک بڑا مقصد ہے. قربانی صرف جانور کی قربانی نہیں ہے،
ये तो एक अलामत है जिसको एक मुसलमान अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक अंजाम देता है। अगर आप इसकी गहराई में जाएंगे और तफसीलात बहुत कुछ आपने सुन भी ली हैं तो इस बात तक पहुँचेंगे कि क़ुरबानी का मकसद है जो हकीक़त में ये है कि हम अपने नफ्स की ख्वाहिशात की क़ुरबानी करें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म पर जो अपने इकलौते बेटे की क़ुरबानी पेश की थी वो असल में बेटे की क़ुरबानी का मसला नहीं था। हज़रत इब्राहीम को अल्लाह ताला आज़माना चाहता था कि हमसे ज़्यादा मोहब्बत है या बेटे से ज़्यादा मोहब्बत है, ये आजमाइश थी असल में। क्योंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में अल्लाह ताला ने औलाद अता की थी और दुआ के बाद वो औलाद मिली थी। आप जानते हैं और हर साहिब औलाद ये बात जानता है कि उसे अपने बच्चों से कितनी उनसियत और मोहब्बत होती है, और ख़ास तौर पर वो लोग जिनके यहाँ देर से बच्चों की वलादत होती है, ताखीर से होती है, शादी हो गई 5-10 साल गुज़र गए बच्चा नहीं हुआ, उससे भी ज़्यादा हो गया बच्चा नहीं हुआ, फिर उसके बाद मुद्दतों बाद अल्लाह ताला औलाद से नवाजे, तो उस औलाद से बड़ी मोहब्बत होती। और वो भी अगर एक ही औलाद हो तो आदमी दुनिया की तमाम चीज़ों से ज़्यादा अपनी उस औलाद से मोहब्बत करता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी इंसान थे, अल्लाह के बंदे थे, लेकिन उनकी खसूसियत ये थी कि वो अल्लाह के नबी भी थे और अल्लाह के खलील भी थे। अल्लाह ताला ने उनको आज़माया कि इब्राहीम को हमसे ज़्यादा मोहब्बत है या हमारे मुकाबले बेटे से मोहब्बत है, तो इम्तिहान लिया, आजमाइश में मुब्तला किया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेहतरीन नंबरों से पास हुए। बेटे की क़ुरबानी अल्लाह के रास्ते में पेश कर दी और बेटे को लिटा दिया। क़ुरान करीम ने उस मंज़र को जिन अल्फाज के साथ ज़िक्र किया है वो बड़े अहम हैं। फलम्मा असलमा वतल्लहू लिलजबीन, जब दोनों बाप बेटे अल्लाह ताला के आगे सर झुकाने के लिए और उसके हुक्म की तामील के लिए तैयार हो गए और बाप ने बेटे को उसकी पेशानी के बल ज़मीन पर लिटा दिया। यही बात अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में भी ज़िक्र की है कि जब उनसे कहा गया इज़ क़ाला लहू रब्बुहु अस्लिम क़ाला अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, कि इब्राहीम से कहा गया कि आप फरमा बरदारी कबूल कर लीजिए, हमारे फरमा बरदार बन जाइए, फौरन कहा बिला ताखीर अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, मैं अल्लाह के सामने अपना सर झुकाता हूँ, अल्लाह की फरमा बरदारी कबूल करता हूँ, मुस्लिम बनता हूँ। तो ये है असल में क़ुरबानी का मकसद, जिसे हर साल हमसे प्रैक्टिस कराई जा रही है कि हम उसके मकसद को समझें और अपनी पूरी ज़िंदगी अल्लाह ताला की फरमा बरदारी में गुजारें। हर इंसान की ख्वाहिशात होती हैं और ख्वाहिशात जब बेकाबू हो जाएं और ख्वाहिशात हद से आगे गुजर जाएं तो फिर इंसान अल्लाह, उसके रसूल, उसका दीन, इन सब चीज़ों की परवाह नहीं करता। उसके पास दौलत और माल भी है और ख्वाहिशात का अंबार भी है, तो उसका नज़ारा जब हम दुनिया में देखते हैं, आप भी देखते होंगे कि किस तरह इंसान बेहयाई की, बेशर्मी की और घमंड और गुरूर की ज़िंदगी गुजारता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस बात का पाबंद करता है कि हम अपनी तमाम ख्वाहिशात को उसकी नाजिल की हुई शरीयत के ताबे कर दें जो उसने अपने नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की है। तो असल में क़ुरबानी का मकसद ये है। अगर ये मकसद हासिल हो रहा है तो यकीनन ये जानवरों की क़ुरबानी अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल है।
लेकिन अगर सिर्फ गोश्त खाना है और मोहल्ले और इलाके में नुमाइश करनी है और ये बताना है कि मैं इतने हज़ार का और इतने लाख का और इतने बकरे लेकर आया हूँ, तो मेरे भाइयों फिर ये गोश्त खाने के अलावा कुछ नहीं, इसका कोई मकसद नहीं और इसका कोई अजर व सवाब नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो तकवा और परहेजगारी देखता है कि बंदा हमारे हमसे कितना करीब है, हमसे कितना डरता है, बंदा हमारी शरीयत का कितना लिहाज व पास रखता है, इसके अखलाक क्या हैं, इसकी आदात क्या हैं और ये ज़िंदगी किस अंदाज में गुजार रहा है। इसीलिए कुरान करीम में वजाहत की है, वो आयत बारहा आपने सुनी होगी, लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम। ये गोश्त और ये खून अल्लाह ताला को नहीं पहुँचता है, वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम, तुम्हारा तकवा परहेजगारी इखलास और लिल्लाहियत अल्लाह को मतलूब है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन तक पहुँचता है। तो अपने अंदर हम इखलास पैदा करें, सदाकत पैदा करें, ईमानदारी पैदा करें, रास्तबाजी पैदा करें और अल्लाह के मुती व फरमाबरदार बनकर इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारें, तो यकीनन दुनिया में भी कामयाबी है और आखरत में भी कामयाबी है। क़ुरबानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की 10 साल मदीना मुनव्वरा में, बिला नागा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़ुरबानी की। 1 साल आप हज में थे, हज में भी आपने क़ुरबानी की और बहुत सारी क़ुरबानियाँ की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हज़रत बरा बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईदुल अधा के मामूलात बता रहे हैं, ईदुल अधा का दिन जब आता तो क्या तरतीब रहती थी। फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अव्वला मा नब्दा बिही फी यौमिना हाज़ा नुसल्ली थुम्मा नरजिउ फननहर मन फ़अलहु फ़क़द असाबा सुन्नतना वमन ذَبَحَ قَبْلُ فَإِنَّمَا هُوَ لَحْمٌ قَدَّمَهُ لِأَهْلِهِ لَيْسَ مِنَ النُّسُكِ فِي شَيْءٍ। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आज के दिन ईद उल अज़हा के दिन सबसे पहला काम हमारा नमाज पढ़ना है, सबसे पहला काम है नमाज पढ़ना, फिर वापस लौटकर कुर्बानी करना। मन फ़अलहु, जिसने ऐसा किया, इसके मुताबिक अमल किया कि उसने नमाज पढ़ी, उसके बाद वापस आकर कुर्बानी की, फ़क़द असाब सुन्नतना, उसने हमारी सुन्नत को पा लिया, वो हमारी सुन्नत के मुताबिक रहा, उसने हमारी सुन्नत के मुताबिक अमल किया। वमन ذَبَحَ قَبْلَهُ وَمَنْ ذَبَحَ قَبْلَ فَإِنَّمَا هُوَ لَحْمٌ قَدَّمَهُ لِأَهْلِ, और जिसने नमाज से पहले कुर्बानी कर ली, क़ुरबानी करके नमाज पढ़ने आया, तो वो जान ले कि उसने सिर्फ गोश्त खाने के लिए क़ुरबानी की है, अपने घर वालों के लिए गोश्त जमा किया है। लैसा मिनन्नुसुकि फी शैइन, इसमें कुछ भी क़ुरबानी नहीं है, ये क़ुरबानी, ये जानवर का ज़बह करना ये क़ुरबानी नहीं है। तो इस हदीस से ये बात मालूम हुई कि क़ुरबानी नमाज ईद की अदायगी के बाद है, उससे पहले नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तरीक़ा था कि आप पहले नमाज अदा फरमाते थे, उसके बाद कुर्बानी करते थे। हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि दहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिकब शैनी अमला हैनी फरअयतुहु वादियन कदमहु अला सिफाहिहिमा युसम्मियु व युकब्बिरु फज़बहहुमा बियदिह। फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 सफ़ेद स्याही माइल मेंढों की कुर्बानी की, मैंने देखा कि आपने उनकी गर्दनों पर अपने कदम मुबारक रखे हुए थे और फिर बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़कर उन्हें अपने हाथ से ज़बह फरमाया। ये हदीस इस बात की दलील है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी करते थे।
और बराबर जब तक आप हयात रहे, कुर्बानी के अहकाम नाजिल होने के बाद से लेकर अपनी वफात तक कुर्बानी का अमल जारी रहा। आज बाज़ जिद्दत पसंद लोग, नए ख्यालात के लोग आज बहुत से हमारे हलकों में पैदा हो गए, जिन्होंने 1450 बरस के उलमा, मुहद्दिसीन, फुकहा, उनकी सारी मेहनतों पर पानी फेर कर और अपनी अक़ल शरीफ को मेयार बनाकर नए नए मसाइल ईजाद कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर एक बहस छेड़ी हुई है कि साहब कुर्बानी करके क्या करेंगे, आप 10,000, 20,000, 50,000 का जानवर लेकर आएंगे, इससे बेहतर है आप कुछ पैसा किसी गरीब को दे दें, उसके काम आ जाएगा। तो कुर्बानी ना करके पैसा गरीबों में तकसीम कर दीजिए, ये भी एक फिक्र आज पैदा की गई और इसके लिए बड़े दलाइल लोग मुहैया कर रहे हैं। सब गलत है, बातिल नज़रिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो दीन अल्लाह ने नाजिल किया है उसके ख़िलाफ़ है ये। क्यों कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी की, जानवर ज़बह किया, आपके सहाबा ने भी किया और ये अमल मुतवातिर उम्मत में चला आ रहा है। अहादीस में भी इसका ज़िक्र है और उम्मत का तवातुर भी है, इजमा है सारी उम्मत का कुर्बानी के अमल पर। इसलिए आज के दौर में कोई आदमी अपनी अकल को मेयार बनाकर कि जो कुछ मेरी अकल में आएगा वही दीन है, ऐसी अकलें बेकार हैं और ये किसी पागल की बढ़ से ज़्यादा कुछ नहीं है, तो इस तरह के लोगों के धोखे में नहीं आना चाहिए। कुर्बानी के जानवर की उम्र कितनी होनी चाहिए, इस पर भी बड़ा मसला रहता है। मेरे घर का पला हुआ है, बेचने वाला भी कहता है कि मैंने घर पे पाला है, जानवर फरबे है लेकिन वो दो दांत नहीं होता। इसको जान लीजिए, ये मसला हम हर साल बयान करते हैं कि कुर्बानी के जानवर के लिए शर्त है दो दांत होना। मुस्लिम शरीफ में हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तज़बहु इल्ला मुसन्ना, दो दांत वाला जानवर ही ज़बह करो, कुर्बानी करो, उसके अलावा नहीं। इल्ला अय्युसर अलैकुम फतज़बहु जिज़अतन मिन अद्दानी, और अगर दो दांत का जानवर मैसर नहीं है तो मेंढा या दुम्बा 1 साल का बग़ैर दांता कुर्बानी किया जा सकता है। अगर दांता जानवर मैसर नहीं है दो दांत वाला, तो मेंढा या दुम्बा जो फरबे हो, तकरीबन 1 साल का हो, वो कुर्बानी किया जा सकता है। तो दो दांत के बग़ैर जानवर न ख़रीदें, देख लें अच्छी तरह कि हम जानवर जो ले रहे हैं उसने दो दांत निकाल लिए हैं कि नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के जानवर के सिलसिले में कुछ अयूब का तस्करा किया है कि फला फला अयूब अगर होंगे तो उन जानवरों की कुर्बानी नहीं होगी। सही हदीस में है, अरबाउन ला तजूज़ फिल अदाही, 4 खराबियाँ ऐसी हैं कि अगर ये मौजूद हैं जानवर में तो उनकी कुर्बानी जायज़ नहीं है। अल औरा उबैनुन औरुहा वल मरीदत उबैनुन मरदुहा वल अरजा उबैनुन दलुहा वल कसीरुल्लती ला तुनकी, अबू दाऊद में रिवायत मौजूद है। फरमाया 4 चीज़ें अगर हैं तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी। ऐसा काना जानवर कि जिसका कानापन जाहिर हो, ऐसा बीमार जानवर कि जिसकी बीमारी जाहिर हो, इसी तरह ऐसा लंगड़ा जानवर कि जिसका लंगड़ापन जाहिर हो, और इतना कमज़ोर और दुबला जानवर कि जिसकी हड्डियों में गूदा बाकी न रहे, उसकी कुर्बानी जायज़ नहीं है। हज़रत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु की एक रिवायत और भी है अबू दाऊद में, वो फरमाते हैं कि अमरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन नस्तशरिफल आइन वल उदुन वला वुदही बिअवराई वला मुकाबलतिन वला मुदाबरतिन वला फ़रका वला शरका, रवाहु अबू दाऊद। फरमाया आपने कि हम कुर्बानी के जानवर जब ख़रीदें तो उनको अच्छी तरह देख लें, उनकी आँखें और कान गौर से देख लें, कोई ऐसी कुर्बानी न करें जो कानी हो,
या उसका कान आगे या पीछे से कटा हुआ हो या चिरा हुआ हो या उसमें सुराख हो, तो इस तरह के ऐब वाले जानवर की कुर्बानी नहीं होगी। जिसका सींग टूट गया है, जिसके कान चिरे हुए हैं, फटे हुए हैं, कटे हुए हैं, उसकी कुर्बानी नहीं होगी। इसी तरह जो जानवर आँखों से काना है उसकी कुर्बानी नहीं होगी, बीमार है उसकी कुर्बानी नहीं होगी, लंगड़ा है उसकी कुर्बानी नहीं होगी, इतना लागिर है, कमज़ोर है कि उसकी हड्डियों में गोदा नहीं है, चल फिर भी नहीं सकता, उसकी कुर्बानी नहीं होगी। खस्सी जानवर की कुर्बानी बिल्कुल दुरुस्त है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा से उसका सबूत मिलता है। इसलिए खस्सी जानवर की कुर्बानी में किसी तरह की कोई कबाहत नहीं है। कुर्बानी के जानवरों के सिलसिले में शिरकत का जो मसला है कि जानवरों में कई लोग शरीक हो सकते हैं या नहीं, तो इस सिलसिले में जो हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है वो ये है कि बड़े जानवर में 7 लोग शरीक हो सकते हैं, गाय में या भैंस में या ऊँट में, ये बड़े जानवर हैं, इनमें 7 लोग शरीक हो सकते हैं। बाद रिवायात में ऊँट के बारे में मिलता है कि 10 लोग भी शरीक हो सकते हैं, लेकिन 7 लोग तो शरीक हो सकते हैं, इस पर सारी उम्मत का इत्तेफाक है। बकरा, बकरी, मेंढा, दुम्बा, ये एक घर की तरफ से काफ़ी है। एक बकरा या एक बकरी या एक दुम्बा या एक मेंढा एक घर की तरफ से कुर्बानी किया जाए तो वो काफ़ी है। काला समियत अता इब्न यसार यकूल सअलत अबा अय्यूब अल अंसारी रदी अल्लाह अन्हु कैफ कानत अद्दहाया अला अहदि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़काल कान अर्रजुल युदही बिशाति अन्हु वअन अहलि बैतिहि फयाकुलून वयुतइमून हत्ता तबाहन नासु फसारत कमा तरा रवाहु तिर्मिज़ी। सही रिवायत है। हजरत अता बिन यसार कहते हैं कि हमने हजरत अबू अय्यूब अंसारी से सवाल किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारक में कुर्बानी किस तरह की जाती थी। कई फ़कानत दहाया अला अहदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो फरमाते हैं हजरत अबू अय्यूब अंसारी, कानर रजुलु आदमी युदही बिशाति अन्हु वअन अहली बैतिही, अपनी तरफ से और अपने घर वालों की तरफ से एक बकरी कुर्बान करता था। फयाकुलून वयुतइमून, उसी में से खाता था, उसी में से खिलाता था। हत्ता तबाहन्नास, यहाँ तक के लोगों ने फ़खरिया तौर पर, बतौर फ़ख्र के, रिया के, दिखावे के ज़्यादा कुर्बानियाँ करना शुरू कर दी। फसारत कमा तरा, जैसा कि तुम देख रहे हो। आप इस हदीस में गौर कीजिए तो मालूम ये होगा कि बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ कितने ही लोग सिर्फ दिखावे के लिए करते हैं कि लोग देख लें इलाके के कि साहब 10 कुर्बानियाँ हो रही हैं, 15 कुर्बानियाँ हो रही हैं, 8-10 कुर्बानियाँ हो रही हैं। तो अगर ये है तो समझ लीजिए एक भी कुर्बानी अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं। तो एक बकरा या एक बकरी या एक दुम्बा या एक दुम्बी एक घर की तरफ से, एक फैमिली की तरफ से काफ़ी है। इस सुन्नत को ज़िंदा करना चाहिए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल भी यही था कि आप 2 जानवर, 2 मेंढे या बकरे ज़बह करते थे, एक अपने और अपने घर वालों की तरफ से और एक उम्मत की तरफ से। और यही फरमाते थे, बिस्मिल्लाही अल्लाहुम्मा अन मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद, कि मैं ये अल्लाह के लिए ज़बह कर रहा हूँ अपनी तरफ से और अपने घर वालों की तरफ से, और एक आप पूरी उम्मत की तरफ से करते थे। कुर्बानी के अय्याम, कुर्बानी का वक्त, जैसा कि अभी आपको मैंने बताया कि कुर्बानी का वक्त नमाज के बाद से शुरू होता है। नमाज से पहले जो करेगा उसकी कुर्बानी नहीं होगी। नमाज के बाद से लेकर 13 तारीख के ग़ुरूब आफ्ताब से पहले तक कुर्बानी का वक्त है। यौमुन नहर, बकरईद का दिन, ईद उल अदहा, वो अफजल दिन है कुर्बानी के लिए, यानी पहला दिन कुर्बानी का जो पहला दिन है वो अफजल है।
उसके बाद 11, 12 और 13 तारीखें जिन्हें अय्याम तशरीक कहा जाता है। अय्याम तशरीक सबके नज़दीक 11, 12 और 13 तारीखें हैं, इसलिए वो भी कुर्बानी के अय्याम हैं। तो एक यौमुल अदहा या यौमुल नहर और बकिया उसके अलावा 3 दिन हैं, इस तरह कुल मिलाकर 4 दिन कुर्बानी के बनते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस इस पर दलील के तौर पर मौजूद हैं। 2 हदीसें अबू दाऊद की आपके पेश खिदमत हैं। अबी मुर्रा मौला उम्मेहानी अब्दुल्ला बिन अमर के साथ उनके वालिद अमर बिन आस रदियल्लाहु अन्हुम के घर गए। फ़क़र्रबा इलैहिमा तआमन फ़क़ाला कुल فقال اني صائم فقال عمرو فهذه الايام كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بافطارها وينهانا عن صيامها قال مالك وهي ايام التشريق ايام التشريق تھے 11 12 اور 13 تاریخوں میں سے کوئی تاریخ تھی وہ کہتے ہیں کہ میں حضرت عمرو کے ساتھ ان کے والد अमर बिन आस के घर गए। जब उनके घर हम पहुँचे तो फ़क़र्रब इलैहिमा तआमन उन्होंने खाना लाकर हमारे पास रख दिया और कहा कुल खाओ। फ़क़ाल इन्नी साइमुन मैंने कहा मैं तो रोज़े से हूँ। अय्याम तशरीक थे 11 12 या 13 तारीखों में से कोई तारीख थी। खाना लाकर रख दिया गया, मेहमान ने कहा मैं रोज़े से हूँ। तो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यामुरुना बि इफ्तारिहिमा यामुरुना बि इफ्तारिहा व यनहाना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दिनों में हमें रोज़ा रखने से मना किया है और इफ्तार का हुक्म दिया है कि हम इफ्तार से रहें, रोज़े से न रहें, रोज़ा रखने को मना किया है। और फरमाया काला मालिकुन, मालिक कहते हैं कि वही अय्याम तशरीक व अय्याम तशरीक हैं, यानी 11, 12 और 13 तारीखों में रोज़ा नहीं रखना चाहिए और बकरईद के दिन का भी रोज़ा नहीं है। 4 रोज़े ममनू हैं और 5वां ईद उल फितर का रोज़ा है। इस तरह साल भर में 5 दिनों के रोज़े ममनू हैं। अन उकबा इब्न आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام وهي أيام أكل وشرب رواه أبو داود। حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عرفہ کا دن، بقرعید کا دن اور ایام تشریق، عیدنا یا اہل الاسلام، اے مسلمانوں اے اہل اسلام یہ ہمارے عید کے دن ہیں، وہی ایام اکل و شرب یہ کھانے اور پینے کے دن ہیں۔ یوم عرفہ کا روزہ تو معروف ہے، وہ اس سے مستثنی ہے روزے کی فضیلت کی بنیاد پر۔ یوم عرفہ کا روزہ جو لوگ عرفات میں نہیں ہیں ان کے لیے مستحب ہے اور ایک سال گزشتہ اور ایک سال آئندہ کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ کل 9 تاریخ ہے ہمارے یہاں، تو اللہ جسے توفیق دے وہ آنے والے دن یعنی کل کا روزہ رکھے۔ اس مسئلے میں بھی آج کل بڑا اختلاف ہو رہا ہے۔ کوئی کہتا ہے کہ اس دن روزہ رکھیں لوگ جس دن لوگ حاجی عرفات کے میدان میں ہوں، اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں صاحب، جس دن ہمارے یہاں 9 تاریخ ہوگی اس دن روزہ رکھیں۔ تو روزہ رکھیں تو کب رکھیں؟ اس میں جو صحیح بات ہے وہ یہ ہے کہ جب ہمارے یہاں 9 تاریخ ہو تب روزہ رکھیں، کیونکہ جب ہمارے یہاں 10 تاریخ ہوگی تبھی ہم قربانی کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں آج 9 تاریخ ہے، آج وہاں حج کا دن ہے، آج ابھی تھوڑی دیر کے بعد حج کا خطبہ ہوگا میدان عرفات میں اور وقوف عرفہ ہوگا، لیکن وہاں 9 ہے، ہمارے یہاں 8 ہے۔ اور ہم سارے اعمال اپنے کیلنڈر کے اعتبار سے کرتے ہیں، اپنی رویت کے اعتبار سے کرتے ہیں۔ ظاہر نمازیں بھی ہم اپنے ہی اوقات کے حساب سے پڑھتے ہیں۔ جب ہمارے یہاں غروب ہوتا ہے تو ہم مغرب کی نماز پڑھتے ہیں، جب ہمارے یہاں زوال لمٹ جاتا ہے تو ہم ظہر کی نماز پڑھتے ہیں، جب ہمارے یہاں صبح صادق ہوتی ہے تو ہم فجر کی نماز پڑھتے ہیں۔
और ऐसे ममालिक भी हैं कि इस वक्त वहाँ रात है। अगर कोई ये कहे कि जिस दिन हाजी अरफात में हैं उस वक्त उसी दिन रोज़ा रखना चाहिए, तो आज जिन मुल्कों में रात है इस वक्त उनके लिए क्या हुक्म है? अभी रात है, अमेरिका में रात है, और भी और आगे चले जाइए ऑस्ट्रेलिया वगैरह, वहाँ रात है। वो लोग कैसे मक्के के साथ और सऊदी अरब के साथ रोज़ा रखेंगे? मुमकिन ही नहीं है। इसलिए जहाँ जब जिसके यहाँ जो तारीख है उस तारीख के हिसाब से उसे इबादत अंजाम देनी है, जहाँ जिस मुल्क में जब नमाज का वक्त आएगा तो उसे नमाज पढ़नी है, जहाँ जिस मुल्क में रोज़े का वक्त आएगा तो रोज़ा रखना है, जहाँ जिस मुल्क में जो टाइम आएगा जिस इबादत का उस वक्त उसको वो इबादत अंजाम देनी है। अब हमारे यहाँ तहज्जुद की नमाज का वक्त रात को आजकल 3 बजे, 2:30 बजे, 2 बजे हो जाता है। यूँ तो पूरी रात है ईशा के बाद से लेकर फजर तक, लेकिन आखिर रात अफजल है। अब जिस वक्त हम तहज्जुद पढ़ते हैं, अल्लाह जिसे तौफीक दे, उस वक्त कई मुल्कों में शाम होती है, मगरिब का वक्त या ईशा का वक्त होता है। अब तहज्जुद के वक्त की जो फजीलत है, जो रहमतें हैं, जो बरकतें अल्लाह की तरफ से नाजिल होती हैं और अल्लाह ताला की तरफ से आवाज़ दी जाती है रोज़ाना रात के आखिर हिस्से में कि है कोई मांगने वाला, तो जिनके यहाँ मगरिब का वक्त है वहाँ तो ये मसला नहीं है। जब उनका तहज्जुद का वक्त आएगा तो उन्हें भी वो बरकतें हासिल होगी, वो रहमतें हासिल होंगी, वो निदा उनके लिए भी होगी। तो जब जो टाइम जिस मुल्क में पहुँचेगा उसके एतबार से वहाँ वो सारे काम अंजाम पाएंगे जो हमारे मुल्क में हो या किसी दूसरे मुल्क में, या जिन चीज़ों का जिक्र अहादीस में आ गया है। तो इसलिए हमारे इल्म के मुताबिक उसी दिन हमें काम अंजाम देना है जिस दिन जो तारीख हमारे मुल्क में हमारी रुवियत के एतबार से है। तो 9 ज़िलहिज्जा कल है, कल का रोज़ा लोग रखें, बड़ी फजीलत है। 1 साल गुज़िश्ता के और 1 साल आइंदा के गुनाहों की माफ़ी अल्लाह ताला फरमा देता है। अल्लाह हम सबको तौफीक दे और क़ुरबानियों में इखलास पैदा फरमा दे और हम सबको क़ुरबानी का जो दर्स है, जो सबक है, जो तालीम है, उससे इस्तेफादे की तौफीक अता फरमाए। अक़ुल क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल ग़फ़ूरुर रहीम।